मौसम में हुए अचानक बदलाव के चलते तेज हवाओं के साथ भारी बारिश ने लोगों को संभलने का मौका ही नहीं दिया। करीब 1.5 घंटा लगातार हुई तेज बारिश से शहर का जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया और जगह जगह जलभराव ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी। तेज हवाओं और तेज बारिश ने एक बार फिर अक्टूबर के महीने में लोगों को सावन की याद दिला दी। हालांकि जब हल्की बूंदाबांदी शुरू हुई तो लोगों को ये उम्मीद नहीं थी कि झमाझम तेज बारिश हो सकती है, लेकिन तेज बारिश ने लोगों के अनुमान को पलट कर रख दिया। आलम यह है कि पूरा शहर जल निकासी नहीं होने के चलते तालाब में तब्दील हो गया और शहर की जिंदगी ठहर गई। तेज बारिश से सर्दी के मौसम की शुरुआत होने की संभावना बन गई है।